प्राइवेट जेट ओन करना जितना आसान है उससे कई ज्यादा मुश्किल होता है उसको मेंटेन करना। लेट्स से फॉर एग्जांपल आप बेसिक से बेसिक एक प्राइवेट जेट अगर ओन करते हैं व्हिच इज CJ3 प्लस, दैट विल कॉस्ट यू अराउंड 25 करोड़। अभी हर एक प्राइवेट जेट के लिए आपको एक पार्किंग भी लगेगा, दैट विल कॉस्ट यू अराउंड 1.2 करोड़। वो प्राइवेट जेट को चलाने के लिए ऑफ कोर्स आपको पायलट की भी जरूरत रहेगी, तो उसकी सैलरी होगी अराउंड 50 लाख। द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, ये प्राइवेट जेट को चलाने के लिए जो फ्यूल लगेगा फॉर 1 आवर इट विल कॉस्ट यू अराउंड 1 लाख रुपीज। लेट्स से आप अगर इसको 100 घंटे भी चलाते हो, दैट विल कॉस्ट यू अराउंड 1 करोड़ इजिली। हर एक प्राइवेट जेट के लिए एक आपको लैंडिंग की जरूरत होगी, द लैंडिंग फीस विल बी अराउंड 2 लाख। अब जब प्राइवेट जेट आपका उड़ेगा, अभी प्लेन जब उड़ेगा तो उसको मेंटेनेंस की भी जरूरत लगेगी और इंश्योरेंस की भी जरूरत लगेगी, तो आपका एनुअली इंश्योरेंस एंड मेंटेनेंस का कॉस्ट विल बी अराउंड 1 करोड़। मिसलेनियस एक्सपेंसेस अगर हम कंसीडर करें, दैट विल बी अराउंड 30 lakhs. Now the total cost of this private jet is going to be around 29 crore. So what do you think? Can you afford a private jet? If not, share this to someone who can.